वाह भाई वाह, गुरुजी का आराम कुर्सी देखा क्या। ये है मास्टर साहब की आराम कुर्सी, जहां मास्टर साहब आकर अपने शरीर की सारी थकान मिटाते हैं। अब घर पर इतना काम होता है कि बेचारे गुरुजी करें भी तो क्या, सोने का वक्त नहीं। अब स्कूल के अलावा भला फालतू टाइम होता ही नहीं, जहां नींद पूरी करे तो क्लासरूम ही सही, वही लगे खर्राटे मारने। ये वीडियो बिहार के बगहा से सामने आया, जहां स्कूल में टीचर क्लासरूम में बच्चों को पढ़ाने की जगह दम भर खर्राटे मारते नजर आए और बेखबर होकर सोते नजर आए। बच्चे जमीन पर बैठकर खेल रहे थे, कुछ बच्चे क्लास से बाहर खेल रहे थे और मास्टर साहब कुर्सी पर बैठकर खर्राटे भर रहे थे। इसी दौरान किसी ने टीचर की कुर्सी पर सोने का वीडियो बना लिया, जो कि अब तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ये वीडियो बिहार की शिक्षा व्यवस्था को मुंह चिढ़ाते दिख रहा है। पूरा मामला बगहा अनुमंडल के रामनगर प्रखंड स्थित फगुनाहटा प्राथमिक विद्यालय का बताया जा रहा है। कक्षा में सो रही शिक्षक का वीडियो वायरल होने के बाद उनके बारे में तरह तरह की चर्चाएं हो रही है। वह इस पूरे मामले पर रामनगर प्रखंड विकास पदाधिकारी चंद्रगुप्त कुमार बैठा क्या उनका कहना है, सुनिए। वो वीडियो मुझे भी प्राप्त हुआ है और हम शिक्षा पदाधिकारी को ट्रांसफर कर दिए हैं। संबंधित को अपना जांच करेंगे और उसपर कार्रवाई करना सुनिश्चित करेंगे। कहाँ के वीडियो कुछ पता चला क्या सर? अभी तो पता हमको नहीं चला है कि कहाँ का है, लेकिन अपना बीओ साहब उसका तहकीकात करेंगे और उसके बाद कार्रवाई करेंगे। तो बिहार में शिक्षा व्यवस्था में सुधार के लिए तमाम सख्ती और कोशिशों के बावजूद सरकारी टीचर अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के पाठक लगातार स्कूलों और टीचरों को लेकर के एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। वहीं कुछ लोग के पाठक के एक्शन से खौफ से थरथरा कर कांप उठ रहे हैं, तो वहीं कुछ टीचर पर इसका कोई असर नहीं हो रहा है। इसका जीता जागता उदाहरण आपके सामने है। बता दें कि सरकारी स्कूलों की लचर शिक्षा व्यवस्था की ये कोई पहली तस्वीर नहीं है। कई तस्वीरें और वीडियो पहले भी वायरल हुई। इन वायरल तस्वीरों और वीडियो के आधार पर संबंधित शिक्षकों पर कार्रवाई भी होती है, लेकिन कार्रवाई के बाद भी ये शिक्षक अपनी आदत से मजबूर होकर फिर वैसे ही गलतियां दोहराते हैं। ये वीडियो अब वायरल है, ऐसे में देखना होगा कि शिक्षक पर क्या कार्रवाई होती है। बगहा से अभिषेक पांडे की रिपोर्ट, बिहार तक।